इधर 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 बिल्डिंग जगह पे जा रहे यार। चिकन डिनर हो 10-15 की होके बंदा उतरा। साला बहुत बड़ा मन बंदा। भागो ना। इमोट कर लेनी तो बच गए। ओए रुक गए। टिड्डो को लगा वो नीचे गया ना। हाँ मेरे को लगा नीचे भाग गया। कुछ मिल ना गया पिस्तौल ही है रे भाई। पिस्तौल नहीं लगे हमें क्या? फिर तो पहला जाएंगे। ये बिल्डिंग में गलीज होगा। पिस्तौल। हाँ पिस्तौल मिला। पिस्तौल ही गेम है शायद से। ये भी पिस्तौल ही 40 वाली। ये भी अच्छा है। इसमें लेजर लाइट लगता है बंदा इसमें है। दिखा इधर पे मजा आया। एमो खत्म। बेटे मौज कर दी। उस वाले पे शायद यही गन थी। जो नहीं इसके पास दूसरी थी शायद। ये थी इसलिए नहीं यार। पर डैमेज क्या डेंजर दिया ना। साला गन है गन हो तो ऐसी। और एक ही उठानी पड़ती है गन, वो भी पिस्तौल। बकवास में फेंक दो। रुकना टाइम पे काम आएंगे वो भी। ये शॉटगन पिस्टल था बस। शॉटगन था। शॉर्ट पिस्तौल शॉटगन का पिस्टल था। शॉर्ट पिस्तौल था ना। शॉर्ट पिस्तौल। शॉटगन भी था पिस्टल भी था। शॉटगन ले लेते यार। एक ही गन ले सकते ना पर इसलिए नहीं लिए। एमो मिल जाए एमो मिल जाए एमो मिल जाए। बहुत सारी का बकवास मिल रहा है बस। MP9 भी मिल जाए नहीं मिलेगा पर पिस्तौल का है। बंदे देख के कम हो गए। एमो तो बंदे को मार दिया रे। एक नंबर पिलवा गया रे। Marked a location. अरे क्या ही आपको अरे बंदा Marked a location. मार चौक दिए भैया जी आपको। बोट था भोसड़ी करना मार दे। प्रो भी हो सकता है भाई। ले यार रिवाइव दे नहीं तो मेरे को एमो दे। लूटने लगा है। मेरे पास एमो भी नहीं। चल एमो उठा। रिलोड कर। रेडी में ओ भाई फालतू में फेंको फटाफट। बस 300 बहुत हो गया। उधर ही हेड लगा है इसको। नहीं नॉक नहीं है। ब्रश कर दो ना हाईलाइट। रुकना दो है फिर इन दो। ये बेटा क्या कर रहा है उधर? I need a weapon. एक घर में घुसा हुआ है इधर। कौन मरा? कोई नहीं मरा। ए चित्ते देखना क्या कर रहा है। बेचारे का हेल्थ बढ़ाने दे। गाड़ी में अपने आग लगाया है। गोली लगाया है। अब चित्ते लूटने में पड़ा है। मेरे को दे एमो दे। साला शॉटगन था। 2 ही बंदे बच्चे।
ऐसा भी है कि चिकन संभल के डिनर तो टिड्डो बनता है। घर में एकदम संभल के रहने का। अभी क्या मालूम कौन से हकड़े बंदे। मेरे को लग रहा है बंदे ये घर में बंदा है। रुक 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 रुक। हाँ एक तो मार दिया उन लोगों ने, अभी एक ही होगा। ये देखो उधर ये निशान दिखा रहा है भोसड़ी वाला, अपना लोकेशन हम लोग को बता रहा है। ये लग रहा है सामने वाले घर में। उधर बेटा फेंक। The bird machine. Check.